हेलो दोस्तों, मैं होम्योपैथिक फिजिशियन डॉक्टर अतीक अहमद। आज हम देखते हैं स्नोरिंग के बारे में, यानी खर्राटे के बारे में। देखते हैं कि ये इसमें कौन सी मेडिसिन बेस्ट काम करती है और इसके क्या सिम्टम होते हैं, क्या काज होते हैं, इस सब के बारे में यानी स्नोरिंग के बारे में हम देखते हैं। तो देखते हैं कि स्नोरिंग को हिंदी में खर्राटे लेना कहते हैं। और खर्राटे में जिसको रहती है वो उसको तो कोई प्रॉब्लम नहीं होती, वो तो अपना सोता रहता है। लेकिन इसमें जो है, जो पड़ोसी जो बगल में लेटे रहते हैं, जो पार्टनर हैं इनके साथ में, उनको प्रॉब्लम होती है, उनकी नींद डिस्टर्ब हो जाती है, उनको अच्छा नहीं लगता है। तो देखते हैं कि स्नोरिंग में कौन कौन से काज होते हैं। स्नोरिंग में एक तो एलर्जी हो जाती है, एलर्जी की वजह से भी जो स्नोरिंग की प्रॉब्लम होती है, और अल्कोहल कंजम्पशन की वजह से भी स्नोरिंग की प्रॉब्लम हो जाने लगती है। और ओवरवेट वाले लोगों में स्नोरिंग की प्रॉब्लम हो जाती है, क्योंकि वहां पे जो है सॉफ्ट पैलेट जो होता है थिक हो जाता है। इससे जो है एयर पैसेज नैरो हो जाते हैं, इसलिए वहां पे भी ओवरवेट वाले पर्सन में भी जो है स्नोरिंग की प्रॉब्लम हो जाती है। और नेजल ऑब्स्ट्रक्शन यानी नाक में कोई रुकावट हो जाए, कोई ऑब्स्ट्रक्शन हो जाए, तो उसकी वजह से भी हो जाती है। और इसमें एक डीएनएस केस होता है, डेविएटेड नेजल सिस्टम, किसी किसी पेशेंट में होती है, तो उनके केस में भी जो है स्नोरिंग की प्रॉब्लम बनी रहती है। और मोस्टली स्लीप पोजीशन में भी, जब बैक साइड के पोजीशन में स्लीप करते हैं तो ज्यादातर स्नोरिंग होती है। यानी बैक पोजीशन पे जब लेट के स्लीप करते हैं तो स्नोरिंग की कंप्लेंट ज्यादा देखने को मिलती है। तो आइए हम देखते हैं कि इसमें कौन कौन से सिम्टम होते हैं। इसमें कोई खास सिम्टम तो नहीं होता है, और जिनको होता है उनको तो पता भी नहीं चल पाता, वो तो सोते रहते हैं। लेकिन ये है कि जो उनके पार्टनर हैं उनको एहसास होता है, उनकी नींद डिस्टर्ब होती है। और कभी कभी इसमें कुछ सिम्टम मिलते भी हैं पेशेंट में, जैसे मॉर्निंग हेडेक भी मिलता है। और रेस्टलेस स्लीप यानी स्लीप जो है सही से नहीं हो पाती है कुछ लोगों के केस में। और पार्टनर में जैसे कोई है तो उसकी नींद डिस्टर्ब हो जाती है। इसमें ये देखा गया है कि जो उनके पार्टनर रहते हैं उनको पार्टनर की नींद डिस्टर्ब हो जाती है, क्योंकि जो सोते रहते हैं उनको समझ में नहीं आता है कि मेरी जो है स्नोरिंग की प्रॉब्लम है। और इसमें सोर थ्रोट, जगने के बाद फिर सोर थ्रोट की प्रॉब्लम हो जाती है। यानी स्नोरिंग रात में हो रही है, उसकी वजह से जगने पे जो है इनको सोर थ्रोट की प्रॉब्लम हो जाती है। और इसमें देखा गया है कि हाई बीपी भी कभी कभी हो जाती है, हाई बीपी की प्रॉब्लम भी हो जाती है। तो इसमें आइए हम देखते हैं कि कौन सी होम्योपैथिक मेडिसिन है बहुत ही इफेक्टिव होती है। तो एलन कंपनी की एक स्नोरी ड्रॉप होती है, एलन कंपनी की स्नोरी ड्रॉप, ये इसमें बहुत ही बेस्ट मेडिसिन होती है होम्योपैथिक की, जो कि बहुत अच्छा काम करती है। इसको लेने का तरीका ये है कि लगभग 15 ड्रॉप सोने की 1 घंटे पहले लेना है, 15 ड्रॉप सोने के 1 घंटे पहले लेना है। और जब सोने लगिए यानी लाइट ऑफ करने लगे तो उस समय 15 ड्रॉप फिर एक बार ले लें। तो इस तरीके से केवल रात में ही लेना है, और सुबह शाम, सुबह दोपहर इस दवा को नहीं लेना है। यानी नाइट में जब सोने लगे उसके 1 घंटे पहले, और जब बिल्कुल से सोने ही जा रहे हैं, लाइट बंद करने जा रहे हैं, तो एक बार 15 ड्रॉप और ले लें। यानी सोने के 1 घंटे पहले और सोते समय 15 ड्रॉप, 2 खुराक, इसमें 2 डोज लेनी है। 2 डोज केवल रात में ही लेनी है और दिन में नहीं लेना है। तो कुछ दिन इसको लेते रहने से स्नोरिट की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है। और हम इसमें कंपोजिशन की बात करें तो इसमें कई दवाएं मिली रहती हैं, बहुत ही इफेक्टिव दवाएं होती हैं, जो कि स्नोरिड के केस में बहुत अच्छा रिजल्ट देती हैं। तो दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि मेरा वीडियो पसंद आएगा, और पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें, और हमारे चैनल पर नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। और
बेल आइकन को प्रेस करें जिससे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। ओके।